3,000 लीटर दूध है। अच्छा दूध है। इतना कहाँ सेल करते हैं? क्योंकि जो हमारे व्यूवर्स देख रहे हैं ना, तो उनके मन में लड्डू फूट रहे होंगे कि भैया 3500 लीटर दूध का उत्पादन हो रहा है, तो बहुत पैसा छाप रहे होंगे। नहीं, पैसा छापना क्या, यहाँ के लोग भी, हम लोग को, डेयरी वालों को दूध माफिया बोला जाता है। सर आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल फार्मिंग एजुकेशन अपने। सर नमस्कार। जी नमस्कार जी। तो मेरा नाम अमित केसवानी है जी। और हमारी डेयरी कन्हैया डेयरी, वेदराज डेयरी के नाम से जानी जाती है। अच्छा। हमारे पास लगभग 500 जानवर हैं जी। गाय भैंस मिला के। गाय भैंस मिला के। जी। तो सर ये आपकी जर्नी कब स्टार्ट हुई थी? थोड़ा मैं पूरी जर्नी के